अगर आपको खांसी परेशान कर रही है तो ये एक आसान घरेलू उपाय जरूर आजमाइए। सबसे पहले अदरक का एक अंगूठे के बराबर टुकड़ा लीजिए। अब इसे छोटे छोटे टुकड़ों या बारीक कतरन में काट लीजिए। फिर इन टुकड़ों से रस निकालिए, चाहे हाथ से निचोड़कर या ग्राइंडर की मदद से। अब इस रस को छान लीजिए ताकि इसमें कोई रेशा न रहे। इसके बाद इस अदरक के रस में 1 चम्मच शहद मिला दीजिए। अब इस मिश्रण का स्वाद लीजिए। यह स्वाद में हल्का तीखा और मीठा होगा, लेकिन खांसी के लिए बहुत असरदार है। इस उपाय को दिन में 2 बार लें और खांसी से राहत पाएं, वो भी बिना किसी दवा के।